بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. ڈیجیٹل پاکستان کے لانچ سے پہلے تانیہ نے کوئی باتیں کی اور پھر رضا باقر نے باتیں کی، تو میں پہلے اس کے اوپر کامنٹ کر لوں، کیونکہ ایک طرح میں بھی اوورسیز پاکستانی تھا، یعنی میں یونیورسٹی باہر گیا اور اس کے بعد پھر میں نے پروفیشنل کرکٹ آدھا سال باہر کھیلتا تھا، آدھا سال پھر پاکستان میں آ کے کرکٹ کھیلتا تھا، تو مجھے اوورسیز پاکستانیز کا پورا آئیڈیا ہے کہ کیا کس طرح وہ کیا موٹیویشن ہوتی ہے ان کی وہاں جانے کی. پھر جب وہ جاتے ہیں تو وہ شروع میں ہوتا ہے کہ کمائی کریں، اپنی فیملیز کو پالیں، اچھی ان کو ایجوکیشن دیں، اور پھر ان کو ایک ڈائلیما آ جاتا ہے. بچے اب بڑے ہونے شروع ہوتے ہیں، بچے پاکستان آنا نہیں چاہتے، وہ یوز ٹو ہو جاتے ہیں باہر، اب وہ پھنس جاتے ہیں کہ ہم کریں کیا. وہ پھر انتظار کرتے ہیں، اچھا بچے تھوڑے اور بڑے ہوں گے چلے جائیں گے تو پھر اور ہوں گے، اور پھر بیچارے وہیں رہ جاتے ہیں. اور میں نے فرسٹ جنریشن، سیکنڈ جنریشن انگلینڈ کے اندر دیکھے پاکستانی، پھر ان کی جنریشنز اوور دا پیریڈ بڑھتی دیکھی میں نے، اور پھر ان کے یہ پرابلمس دیکھے. جو ایشو میں آپ کو اپنے اوورسیز، کیونکہ آئی ہوپ کہ اوورسیز پاکستانیز دیکھ رہے ہیں، دیکھیں آپ کو زندگی میں ایک فیصلہ کرنا ہوتا ہے، اور وہ فیصلہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کی زندگی کا مقصد کیا ہے. یہ آپ اپنے آپ سے سوال پوچھتے ہیں اور پھر آپ کو ایک فیصلہ کرنا ہوتا ہے، اور جو اس کا صحیح جواب دیتے ہیں کہ میری زندگی کا مقصد کیا ہے، وہی لوگ دنیا میں اوپر بھی جاتے ہیں، ان کو عزت بھی ملتی ہے، ان کے دل میں سکون بھی ہوتا ہے. اور جو یہ غلط فیصلہ کر لیتے ہیں اور جن کو سمجھ نہیں آتی زندگی کا مقصد کیا ہے، ان کو پھر بڑی مشکلوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اب یہ جو فیصلہ ہوتا ہے کہ آپ کی اچھی نوکری ہے، تانیہ کی زبردست نوکری، گوگل کے لیے کام کر رہی ہے، پتہ نہیں کتنے پیسے لیتی ہوگی، مجھے تو زیروز بھی نہیں پتا کہ کتنے اس کے پے چیک پہ آتے تھے. رضا، آئی ایم ایف، ان کی ریٹائرمنٹ زیادہ دیر نہیں تھی، پینشن ملنی تھی اور آئی ایم ایف کی پینشن، وہ چھوڑ کے آ گئے. یہ مشکل فیصلے ہیں، اور یہ جو دنیا میں لوگ کامیاب ہوتے ہیں وہ مشکل فیصلے کر کے ہوتے ہیں. یہ پلیز یہ یاد رکھیں، جس نے بھی دنیا میں آسان راستہ لیا ہے اس کی وہ جیسے کہتے ہیں سموتھ سیلنگ ڈاؤن ہل ہی ہوتی ہے. جب آپ کے زندگی میں ریزسٹنس ہی ختم ہو جاتی ہے، چیلنجز ہی چلے جاتے ہیں، انسان تو بوڑھا ہی تب ہوتا ہے جب چیلنج ختم ہو جاتے ہیں. میں نے کتنے گورنمنٹ آفیسرز دیکھے ہیں جیسے ہی ریٹائر ہوتے ہیں بال سفید ہو جاتے ہیں ان کے بچارے، کسی کو ہارٹ اٹیک ہو جاتا ہے، کچھ ہو جاتا ہے. کرکٹرز میں نے دیکھے ہیں کرکٹ چھوڑ کے، ابھی میں دیکھتا ہوں جو میرے زمانے میں چھوڑ کے گئے تھے وہ ابھی بھی کامنٹری کر رہے ہیں. چیلنج ختم ہو گیا، چیلنج جس دن آپ کا ختم، آپ کی زندگی ختم. کیونکہ زندگی جو آپ کی ہے، جتنے آپ چیلنجز لیتے جاتے ہیں اتنی آپ ہر سٹیج ایک سٹیپنگ سٹون ہو جاتا ہے. جس طرح سکول سے کالج، یونیورسٹی، پھر نوکری، پھر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنا اور چیلنج کرتے ہیں. تو یہ اللہ نے انسان کو بنایا ہوا ہے. جو اقبال کا یہ جو فیصل نے شعر پڑھا تھا کہ ستاروں کے آگے جہان اور بھی ہیں، مطلب یہ کہ ہر ستارے پہ پہنچے تو پھر ایک نیا چیلنج آتا ہے. جس دن آپ کا چیلنج ختم ہوتا ہے آپ کی زندگی کا نیچے کا سفر شروع ہو جاتا ہے. تو جب اوورسیز پاکستانی کمفرٹیبل جاب ہے، اچھا اب یہ جب آپ کو فیصلہ کرنا پڑتا ہے پاکستان جاؤں گا، مشکل حالات ہیں، کرپشن ہے، میں جب کام کرنے جاؤں گا تو لوگ، ایک سسٹم ڈس فنکشنل سسٹم ہے، اس میں میں کیسے چلوں گا، تو پھر وہاں زیادہ آسان زندگی ہے. تو کئی لوگ میں نے دیکھے انہوں نے کوشش کی پاکستان آنے کی، مشکلات آئیں، پھر چھوڑ کے واپس چلے گئے. آسان زندگی ہے. آپ جب جو ہمارے میں سے نماز پڑھتے ہیں تو آپ نماز میں یاد رکھے ایک ہی چیز مانگتے ہیں کہ اللہ مجھے ان کے راستے پہ لگا جن کو تو نے نعمتیں بخشی.
उनके नहीं जो उस रास्ते पर चले गए जो उनकी तबाही है। अब ये डायलेमा है, नमाज में आप मांगते हैं वो वाला रास्ता जिसमें अल्लाह ने नेमते बख्शी, और वो अल्लाह के नबी पैगंबर थे, हमारे पैगंबर और सबसे बड़े अल्लाह के हबीब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये याद रखे, किसी पैगंबर की जिंदगी आसान नहीं थी, उन सब ने मुश्किल रास्ता लिया था। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब एक कामयाब बिजनेसमैन थे, उनको क्या जरूरत पड़ी थी कि एकदम जाएं और मुश्किलों का सामना करें पड़े और लोग उनके ऊपर तंज करें और उनके लोगों के ऊपर फिजिकल टॉर्चर करें, जो उनको 13 साल मुश्किल वक्त से गुजरे, उनको जरूरत तो नहीं थी। तो बड़े आराम से कंफर्टेबल एक बिजनेसमैन थे, कामयाब थे। सो ये जो मुश्किल रास्ता है, प्लीज मैं अपने ओवरसीज पाकिस्तानीज भी और अपने पाकिस्तान में नौजवान भी, ये जो आप जो लोग आसान रास्ता ढूंढते हैं, ये आपकी बेहतरी का रास्ता नहीं होता। इसलिए मेरी जिंदगी में जिन लोगों ने बड़े काम किए हैं, उन्होंने हमेशा मुश्किल रास्ता यानी बड़े फैसले किए हैं। बड़ा फैसला क्या होता है? बड़ा फैसला वो होता है जिसमें रिस्क होती है, इसलिए बड़ा फैसला, नहीं तो सब कर लें। तो जिन्होंने भी आज तक जिंदगी में ऊपर पहुंचे हैं, बड़े फैसले किए, इसलिए मैं आप दोनों को दाद देता हूं। और मैं आपको ये आज दोनों को आपको कहता हूं, वक्त साबित करेगा कि ये जो आपने फैसला किया, एक टाइम पे आप जाके रियलाइज करेंगे कि ये आपकी जिंदगी का एक वॉटरशेड था, एक टर्निंग पॉइंट था जिंदगी में। और ये आप आजमा के देख ले कि वो लोग जो ये रिस्क लेते हैं जिंदगी में और मुश्किल फैसला करते हैं और बड़ा फैसला करते हैं, बड़ा फैसले में एक और चीज होती है, अपने से हट के होता है। जो छोटा फैसला होता है वो जात के ऊपर होता है, सेल्फिश होता है, अपनी मेरी जात, मेरी जिंदगी, मेरी तनख्वाह। जो बड़ा फैसला होता है वो फिर आप इंसानियत का सोचते हैं, जो कि अल्लाह के सारे पैगंबरों ने सोचा था। अब जो आज डिजिटल पाकिस्तान है, मुझे इसके ऊपर पहले तवज्जो देनी चाहिए थी। ये पाकिस्तान के और ख़ास तौर पे हमारे यूथ के लिए ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है, क्योंकि ये दुनिया अब इस तरफ जा रही है और हम आगे पीछे रह गए इसमें से। और जब मेरी गवर्नमेंट आई तो उसूलन तो मुझे शुरू में इसके ऊपर तवज्जो देनी पड़ी थी, चाहिए थी, लेकिन आप सब जानते हैं और मेरे से सुन सुन के भी तंग आ गए होंगे कि बड़ा मुश्किल वक्त मिला हमें। और ये आप 5 साल मेरे से सुनते रहेंगे, 5 साल आप मेरे से सुनेंगे कितना बड़ा खसारा मिला हमें करंट अकाउंट डेफिसिट में। मैं सारे लोगों को बता चुका हूँ, पहले तो किसी को पता ही नहीं था करंट अकाउंट डेफिसिट क्या है, 5 साल के बाद बच्चे बच्चे को पता होगा कि करंट अकाउंट डेफिसिट क्या होता है, जिसको हमने सरप्लस में कर दिया। और फिर फिस्कल डेफिसिट यानी आमदनी और खर्चे में जो खसारा था वो हमें तारीखी मिला। फिर सारे इदारे डेफिसिट में थे, एक गवर्नमेंट का इदारा नहीं था जिसमें रिकॉर्ड डेफिसिट नहीं था। और उसके अलावा जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम था, हमारे रुपए के ऊपर प्रेशर था, जो अभी रजा बाकर ने बात की कि जब आपके रुपए के ऊपर प्रेशर पड़ता है, क्योंकि आपके जो डॉलर अंदर आ रहे हैं वो कम है और आपके जो मुल्क से बाहर डॉलर जा रहे हैं, ख़ास तौर पर लंदन और बड़े बड़े घरों पर, वो ज़्यादा हैं, बाहर जा रहे हैं, तो वो जो खसारा होता है वो सबसे बड़ा उसका प्रेशर पड़ता है रुपए पे। और जब रुपया प्रेशर में आता है और जब रुपया गिरना शुरू होता है, तो फिर पिछली गवर्नमेंट्स अपने फॉरेन एक्सचेंज से पैसा खर्च करती थी रुपए को आर्टिफिशियली ऊपर रखने का, मसनूई तौर पे। उसका नतीजा ये हुआ कि हमारा फॉरेन एक्सचेंज जो बड़े आगे ही खसारा था, तो जो हमारे रिजर्व्स थे वो हमने खर्च कर दिए रुपए के ऊपर। तो जब हमें जो सबसे बड़ा हमारा मसला था कि हमारा रुपए के ऊपर रन ना हो जाए, यानी 200 से 250 पे 300 पे भी जा सकता था, हमारे पास तो पैसे नहीं थे रोकने के लिए, तो ये बहुत बड़ा चैलेंज था। और सारी मेरी तवज्जो, मैं शुरू में तो नहीं समझ रहा था कि इसके ऊपर होगी, लेकिन सारी तवज्जो फिर लग गई मेरी एज प्राइम मिनिस्टर कि इकोनॉमी को स्टेबलाइज किया जाए। जब तक रुपया स्टेबल नहीं होता, इन्वेस्टमेंट नहीं आती, कौन डॉलर को कन्वर्ट करके रुपए में देगा कि अगर रुपया और गिरना नीचे। तो वो जो स्टेबलाइजेशन पीरियड थी, वो हमारे पर बड़ी बड़ा प्रेशर था। असद उमर हमारी शुरू में एक जो टीम का हिस्सा थे, उन्होंने भी पूरा जोर लगाया, मौजूदा
जो हमारी टीम आई इन्होंने पूरा जोर लगाया और अल्लाह का शुक्र है आज कि आज वो स्टेबिलिटी जो कि हम तो लोग कहेंगे जी आपने तो कहना इमरान खान तो ऑप्टिमिस्ट है, हमेशा समझता कि अच्छा हो जाएगा, लेकिन बाहर की एजेंसीज वर्ल्ड बैंक, IMF, एशियन डेवलपमेंट बैंक और आखिर में मूडीज की, जब इनकी जब ये कहते हैं कि इकॉनमी स्टेबल होगी तो इसका मतलब कि कॉन्फिडेंस है, वो रिफ्लेक्ट होता है हमारी स्टॉक मार्केट के ऊपर और जो इन्वेस्टमेंट बढ़ती जा रही है। तो अब हमारी पूरी तवज्जो होगी इसके ऊपर, तानिया का और जो ये जो प्रोजेक्ट आप डिजिटल पाकिस्तान प्रोजेक्ट, इसके ऊपर पूरा जोर लगाएंगे। इसकी कोई लोगों को बताने की ज़रूरत नहीं है, इन्होंने डिटेल्स में भी बता दिया कि एक तो अनलीश करेगा हमारी नौजवानों का पोटेंशियल, ये जो हमारी नौजवान आबादी है, यंग पॉपुलेशन है, दुनिया में सेकेंड यंगेस्ट पॉपुलेशन है, ये हमारी स्ट्रेंथ में कन्वर्ट हो सकता है इसी एक ही चीज़ के ऊपर, डिजिटल पाकिस्तान की वजह से, एक चीज़ से, इस एक के ऊपर अगर हम जोर लगा दें तो हमारी यही आबादी एक ताकत बन जाएगी। ख्वातीन इसके अंदर पूरी तरह कंट्रीब्यूट कर सकती हैं, नौकरियां मिल सकती हैं, अपनी स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, ख्वातीन ये देख लें, तानिया को देख लें, तो ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है अगर अब हम इसका पूरा फ़ायदा उठाएं, और इंशाल्लाह अब से हम इसका पूरा फ़ायदा उठाएंगे। जो दूसरा इसका जो हमारे लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है, ई गवर्नेंस इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि पाकिस्तान का जो करप्शन है एक एंडेमिक, यानी एक नीचे तक पहुंच चुकी है। ऊपर करप्शन हमेशा ऊपर से शुरू होती है, जो ऊपर से शुरू हुई वो तो बाहर चले गए हैं, वो पहुंच गई अब नीचे। हमारी कोशिश होगी कि ये अपनी ई गवर्नेंस से, क्योंकि ये सबसे बेहतरीन तरीका है करप्शन ख़त्म करने का, लोगों की ज़िंदगी आसान करने का। गवर्नमेंट के साथ जब आवाम का ताल्लुक होता है तो उनके लिए आसानी पैदा हो जाती है, जिस तरह तानिया ने कहा लाइनों में नहीं खड़ा होना पड़ता। दुनिया भी इतनी तेज़ी से आगे जा रही है, आखिर में आपके मोबाइल फ़ोन के ऊपर ही सब कुछ हो जाएगा। ये सबसे बड़ी इसकी आवाम की ज़िंदगी आसान करने के लिए ई गवर्नेंस है। हमने शौकत खानम में ई गवर्नेंस हम आज से 19 साल पहले लेके आए। उसका फ़ायदा क्या हुआ कि क्योंकि पर्चियाँ ख़त्म हो गई, सारी जो छोटी मोटी जो पिलफरेज होती थी सब ख़त्म हो गई, और वो तो हमने अपनी आंखों से देखा कि एक इदारे के अंदर जैसे ही ई गवर्नेंस आई, इदारा चेंज हो गया और बेहतर हो गई गवर्नेंस। वही कोशिश कर रहे हैं हम गवर्नमेंट में, लेकिन मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि बड़ी रेजिस्टेंस आ रही है। हमारे जो डिपार्टमेंट्स हैं हम पूरा जोर लगाते हैं, लेकिन पूरी कोशिश कर रहे हैं रोकने के लिए, लेकिन मैं उनको मायूस नहीं करना चाहता, लेकिन आप ज़्यादा देर रोक नहीं सकेंगे। हमने पूरा डिटर्मेंट है अब इसके ऊपर, जिस तरह मैंने कहा पूरा एम्फोसिस होगा, हमारी पूरी गवर्नमेंट पूरा इसके ऊपर जोर लगाएगी। और जो अगला अब हमारा फेज़ है कि ये सारी हमारी जो डॉक्टर रजा बाकर ने जो बताया कि ई कॉमर्स के अंदर पहले साइबर सिक्योरिटी के इश्यूज पूरे रिजॉल्व करके इंशाल्लाह उसके ऊपर भी पूरा जाएंगे, लेकिन इंशाल्लाह आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि हमारी गवर्नमेंट अब पूरा पूरी तरह डिजिटल पाकिस्तान के ऊपर जोर लगाएगी। मैं आपको फिर तानिया आपको भी और रजा आपको भी मुबारक देता हूँ। मुबारक इसलिए देता हूँ कि आपने मुश्किल रास्ता लिया, घबराना नहीं है आपने। मैं जब मैं पहला मैंने ख़ताब किया तो मैंने कौम से कहा आपने घबराना नहीं है, और मुझे अफसोस है कि कई बड़े घबरा गए थे बीच में, अभी भी घबराए हुए हैं, लेकिन कोई फिक्र ना करें, इंशाल्लाह ये जो अब पाकिस्तान का जो आने वाला दौर है ये बड़ा एक्साइटिंग दौर है। ये बड़ा एक्साइटिंग दौर इसलिए है कि आहिस्ता आहिस्ता हमें भी समझ आ गई है गवर्नेंस में क्या क्या प्रॉब्लम्स थे। आपने देखा होगा पंजाब के अंदर एक ब्लड बाथ हो गई है तबादलों की, और ये जो चेंजेस हैं ये सीखते रहे, जैसे जैसे हमें पता चलता जा रहा है हमारी टीमें बन रही हैं, और आप देखते रहेंगे कि ये क्वांटम लीप आप हम इस मुल्क को आगे लेके जाएंगे। सबसे बड़ी मुझे खुशी ये है कि पाकिस्तान इस वक्त इंटरनेशनली रेलेवेंट हो गया। कहाँ हमारा एक वन पॉइंट होता था कि पाकिस्तान को पैसे दो और किसी की जंग लड़े,
और कहाँ आज पाकिस्तान पीस मेकर दुनिया में बन गया, दुनिया के मुल्कों में जो आपस में लड़ाई है उनको इकट्ठा कर रहा है और ख़ास तौर पर इंशाल्लाह उम्मा को हम इकट्ठा करने में अपना पूरा रोल अदा करेंगे। और फिर आखिर में मेरा एडवाइस है तानिया को भी और रजा को भी, घबराना नहीं आपने।